अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइस, जिस तरह आप लोगों को पता है सर्दियाँ आ गई हैं तो बच्चे बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं सर्दियों के लिहाज से। तो सबसे पहला जो असर होता है उनके नाक के ऊपर, ठंड का असर होता है, तो उससे उनका नाक बंद हो जाता है, गला ख़राब हो जाता है। तो उससे बलगम जो है सांस की नालियों के अंदर जमा जाता है। तो उस जमे हुए बलगम को निकालने के लिए मैं आप लोगों को एक मौसर और मुफीद तरीका बताऊँगी। आप लोगों ने खौलता हुआ पानी ले लेना है, डेगची में बॉयल कर लेना है उसको, और उसके अंदर 1 चम्मच जो है बाम ऐड कर देनी है। बाम आप लोगों को कहीं से भी मिल जाएगी। उसके बाद आप लोगों ने मोटा कपड़ा लेकर और बच्चों को या बड़ा जो भी है नाक बंद है तो उसको उसके अंदर सांस दिलवाएं, भाप दिलवाएं उसके अंदर, तो इजीली जो है उनका नाक खुल जाएगा। या यूँ होगा कि वॉमिटिंग आ जाएगी और जो भी कुछ होगा अंदर जमा हुआ मटेरियल, जो भी फ्लू वगैरह होगा सारा निकल आएगा, और इस तरह जो है सांस में जो दुश्वारी आ रही थी वो ख़त्म हो जाएगी। तो मैंने अपने घर के बच्चों को भी ये मैंने ट्रिक आजमाई है, तो उनके साथ भी उनको जो खांसी थी, उनको जो जुकाम वगैरह था वो बिल्कुल ठीक हो गया है, और नाक भी आराम से खुल गया है। इससे थोड़ी सी जलन होती है आँखों में, लेकिन ये ज़्यादा मतलब मुतासिर नहीं करता आँखों को। तो ये इफेक्टिव तरीका है, आप लोग भी अपने बच्चों पर लाजमी अप्लाई करें। थैंक यू। अल्लाह।